आज थंडा रोग कौन कहीं बारंबार हुए ओ तार संपूर्ण समाधान आलोचना करी। आपण मैंने देखी थे जे रोगी मैंने डाक्तर पाखक जाई कहते सार मोर थंडा होइछि। यही शब्दटी आपण मैंने व्यवहार करुवे। इठारे थंडा होइछि शब्दरू कौन बुझा कौन थंडा होइछि मुंड छाती अंग प्रत्यंग ना पूरा शरीर समस्त शरीर में सबु प्रकार जीवाणु समान भाव में बढ़ी पारे ना। पुणी जो मानकर रोग प्रतिशोधक शक्ति ठीक थाए से इन्फेक्शन हेले दुई तीन दिन मध्य बिना चिकित्सा भल हो जाए। आउ जो मानकर रोग प्रतिशोधक शक्ति कम थाए से रोग जीवाणु द्रुत वृद्धि पाए। से रोग कष्ट भोगुवा रोगी मैंने होमिओपैथिक चिकित्सा शास्त्र अनुसार समलक्षण मते औषध सेवन कले रोगीर इम्यूनिटी वृद्धि पाइब। फल इम्यून सिस्टम रोग जीवाणु गुड़ी शरीर प्राकृतिक उपाय बाहर करदेव। फल रोगी जनक सबुदिन रोगमुक्त हे। प्रिय दर्शक नमस्कार, मो डॉक्टर भवतोष मंडल आज थंडा रोग कौन कहीं बारंबार हुए ओ तार संपूर्ण समाधान आलोचना करी। आपण मैंने देखी थे जे रोगी मैंने डाक्तर पाखक जाए घर को पहुँचवा पर आपण को छिंक आरंभ है, नाकरे कंचा पानी, आखि जलापोड़ा, शरीर पीड़ा सहित शरीर तापमात्रा वृद्धि पाइबाक लगिला। इठारे एपरी कौन हैला जे सुस्थ लोकटी असुस्थ हो पड़ा। प्रिय दर्शक परिवेश एवं आम शरीर मध्य असंख्य जीवाणु थाए जहाँ अनुकूल परिवेश पाइले ताहा आम शरीर में द्रुत वंश विस्तार करी आमको रोग रे पकाए। इठारे वर्षा जोगु आर्द्र जलवायु और थंडा हेतु रोग सृष्टि होइछि। तेणु लोक माने याकू थंडा रोग बोली कहि थांती। एठारे वर्षा जोगु आर्द्र जलवायु और थंडा पवन हेतु रोग सृष्टि होउथिबारु लोक माने थंडा होइछि बोली कहि थांती। वर्षा रे भिजिबा, अधिक समय पानी रे रहिबा, हठात थंडा पवन को चली जिबा, उदा घरे बसवास करिबा, एसी पवन इत्यादि रे अधिक समय रहिले एपरी होई थाए। समस्तक ठारे एपरी हुए नहीं, कारण समस्तक शरीर में सबु प्रकार जीवाणु समान भाव में बढ़ी पारे नहीं। पुणी जो मानकर रोग प्रतिशोधक शक्ति ठीक थाए सेमानकर ठारे इन्फेक्शन हेले दुई तीन दिन मध्य बिना चिकित्सा भल हो जाए। आउ जो मानकर रोग प्रतिशोधक शक्ति कम थाए से रोग जीवाणु द्रुत वृद्धि पाए। सेमानकर रोग नेचुराली भल हुए नहीं। आधुनिक चिकित्सा मते एंटीबायोटिक सेवन कले रोग भल होउथिले मध्य किछि क्षेत्र में रोगटी बारंबार फेरी आसे। अति अल्प कारणरू थंडा धरे, सर्दी, छिंक